हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक रिचार्जेबल आरसी कार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रहा वो पार्सल जो कि अमेजोन से आया है। तो चलिए बिना देरी करके इसको ओपन करते हैं। तो ये रहा वो पार्सल अमेजोन से आया है, आज दोपहर को ही आया है। तो चलिए खोल के देखते हैं। ये रहा देख सकते हो आप, ये जो सीधे वो ओपन हो चुका है। और ये रहा हमारा जो वो ट्रेसर कार जो है, ये तो आप इसके बक्से को बहुत अच्छे से देख सकते हो, कैसा अच्छा कार है। 1.5x बूस्ट है, पावरफुल। और ये रहा वो कार टाइप सी में चार्ज होता है। तो चलिए बिना देरी करके इसको ओपन करके दिखाते हैं। ये रहा वो बक्सा जिसके अंदर वो कार है। तो इधर उसका वेबसाइट भी दिया गया है। तो ये ट्रेसर कार है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। तो इसका हेड जो कि इधर है, और ये कार पूरा एरोडायनामिक डिज़ाइन का है। ये रहा वो कार। तो गाइस आप देख सकते हो, अब हम कार को खोलने वाला। ये देखिए वो कार है, कितना बहुत अच्छा डिटेलिंग है। टाइप सी चार्जिंग पोर्ट पे आता है। ये रहा वो चार्जिंग पोर्ट। इसको साइड में रखते हैं, अंदर देखते हैं अंदर एक रिमोट देखने को मिल जाता है, और दो रिमोट के बैटरी रखी है। और ये रहा यूज़र मैनुअल है, और ये सब अट्रैक्टिव स्टिकर है जो कि आप गाड़ी पे लगा के चला सकते हो, अट्रैक्टिव लगेगा। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। तो गाइस ये रहा उसका रिमोट। तो इसके अंदर जो बैटरी है वो फिल करके देखते हैं। ये रहा वो बैटरी। तो गाइस अभी हम इसको इंसर्ट करेंगे। ये 40 का बैटरी है। तो आप देख सकते हो इसके अंदर जो बत्ती है वो जल चुका है, आगे पीछे लेफ्ट राइट। तो इसको साइड पे रखते हैं और गाड़ी को लाते हैं। ये रहा टाइप सी का चार्जिंग केबल। और ये रहा लास्ट में फाइनली हमारा जो गाड़ी है, ये रहा जो कि आप देख सकते हो बहुत अच्छा है। और इधर टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट भी है। ये रहा आप देख सकते हो, इधर जो चार्जिंग पोर्ट दिया था इसमें काम लगेगा। ये देखिए इधर जो चार्जिंग होगा। तो गाइस अभी हम ऊपर का प्लास्टिक को हटाने वाले हैं। तो आप देख सकते हो कितना चकाचक है ये गाड़ी। तो एक बार लोग देख सकते हो आप इस गाड़ी का कितना अच्छा है। अभी चलिए इसको बिना देरी करके इसको ऑन कर लेते हैं। ये रहा वो स्विच जो कि ऑन करने का है। ये रहा ऑन हो गया। तो गाइस ये आपको बता दे रहे, ये जो रिमोट का इस वाला बटन है, इसमें लाइट जलता है। इसको दबाने पे वो रिमोट ऑन करना भूल गया। तो चलिए रिमोट को ऑन कर लेते हैं। तो अभी देख सकते हैं ये जो लाइट है बहुत ही अट्रैक्टिव लाइट्स है। आप देख सकते हैं इस गाड़ी का लाइट बहुत ही अच्छा कूल है। और इधर बैकवर्ड फॉरवर्ड होगा, ये देख सकते हैं। और ये जो बटन है इसको दबाने के एक फ़ायदे है जो कि स्पीड को इंक्रीज कर देगा। आप देख सकते हो ये करिए, स्पीड बहुत ही बढ़ गया। आप देख सकते हो स्पीड बहुत ही बढ़ गया। तो चलिए इस गाड़ी का एक रिव्यू ले लेते हैं बहुत ही अच्छे से। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिए। और ये जो गाड़ी है पूरा डिटेल रिव्यू वीडियो मैं लाऊंगा पार्ट 2 पे। अभी जो कि है नहीं ला सकता, इसको पार्ट 2 में ही करेंगे। और अगर इस गाड़ी को टीयर डाउन करना है तो आप कमेंट करिए, मैं इस गाड़ी को खोल के भी दिखाऊंगा कि अंदर अंदर क्या क्या चीज़ है, कैसे सर्किट और कौन सा बैटरी यूज़ करा है। और तब तक के लिए बाय।